जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबको मेरे चैनल करंट क्राफ्ट में खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि गर्मियाँ आने वाली हैं, तो अब पंखों का इस्तेमाल शुरू होने वाला है। तो आज ये हमारी वीडियो बनाने का मकसद है कि हर बंदा अपने घर में पंखे की सफाई, उसकी ओवरऑलिंग वो खुद कर सके, बजाय उसको इलेक्ट्रिशियन के पास जाने के। हम चाहते हैं कि आपको मालूमात दें कि पंखे को खोलना किस तरह है, उसकी सफाई वगैरह करके दोबारा उसको फिट किस तरह करना है। तो आए दोस्तों, अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने पंखे का कवर खोलना है। उसके लिए आपको एक अदद प्लास चाहिए। सबसे जो पहला काम है इसका कवर खोलना। उसके बाद दोस्तों आपने इसके पर खोलने हैं पंखे के। दूसरा काम ये है, स्टेप बाय स्टेप करें ताकि आपको काम करने में आसानी रहे। पर निकाल ली है हमने। उसके बाद दोस्तों अगर आपने ये कवर निकालना है तो निकाल लें, नहीं तो इसका कोई मसला नहीं है, इसको ना भी खोलें। अगर खोलना है, इसको आपने वॉश करना है तो निकाल लें, नहीं तो अक्सर पंखों की फिटिंग मुख्तलिफ होती है। अक्सर पंखों में जब तक ये कवर नहीं निकालेंगे, ये आगे वाला कवर नहीं निकलता, लेकिन इसमें ज़रा फिटिंग कुछ और है तो हम इसका ये कवर नहीं निकालेंगे। उसके बाद हम इसका बैक साइड खोलेंगे। सबसे पहले इस नाब को खोलें। इसको नाब बोलते हैं। ये आप देख सकते हैं, हमने कवर इसके निकाल ली है। उसके बाद इसकी ये जो नाब है इसको निकाल दें। ये उसके बाद दोस्तों हम इसका ये फ्रंट कवर खोलेंगे, क्योंकि ये एक साइड से ये इसका रोटर निकलेगा, बैक साइड इसकी फिक्स है, तो इसलिए इस कवर को हम खोलेंगे। पहले दोस्तों बुशों वाले पंखे थे, उसमें बुश लगते थे, उनके दोनों कवर खुलते थे। लेकिन अब आपको पता है कि ये बैरंग आ गए हैं, तो अब ये अक्सर पंखों का फ्रंट वाला कवर ही खुलता है, बैक वाला कवर जो है उनको फिक्स है। ये हमने इसको खोल ली है। उसके बाद दोस्तों हम इसको निकालेंगे। ये रिवॉल्विंग इसकी गरारी है। ये रिवॉल्विंग गरारी, इसको निकाल लेंगे रोटर निकालने के लिए। जी दोस्तों, आप देख सकते हैं कि उसको हमने निकाल ली है। उसके बाद हम इसका रोटर निकालेंगे। जी उसके बाद दोस्तों हम इसका रोटर निकालेंगे, क्योंकि ये एक साइड से ये फिक्स है, इसका कवर दूसरी साइड ही निकलेगी, तो इसको एक साइड से निकालना पड़ेगा। जी तो दोस्तों इसको निकालने के बाद ये निकाल लिया हमने। इसमें ये बैरंग ही है दोनों तरफ। अगर बैरंग आपने बदल दिए हैं तो इनको बदल लें, नहीं तो इनको साफ वगैरह करके ग्रीस कर लें। जी दोस्तों इसको साफ वगैरह कर लें। इसको अगर ब्लोर वगैरह है तो वो लगा लें, नहीं तो कपड़े वगैरह से इसको साफ कर लें। बैरंग वगैरह इसके ग्रीस कर लें। बैरंग वगैरह हमने इसके ग्रीस कर लिए हैं। अच्छी तरह इसको साफ कर लें, क्योंकि ओवरहालिंग का मकसद की सफाई वगैरह होता है, ग्रीस वगैरह इसको, ताकि ये दोबारा सारे सीज़न ठीक तरह से चल सके। तो इसके बाद दोस्तों हम इसको फिट करते हैं। सबसे पहले हम इसका रूटर डालेंगे। जी दोस्तों, तो सबसे पहले इसका रूटर डाल लें। एहतियात से इसको चोट लगाएं, क्योंकि ये बड़े नाजुक ये इनके कप्स होते हैं, तो ये बड़ी जल्दी टूट भी जाते हैं। तो आराम आराम से इसको फिट करें, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो हमने इसका ये रूटर पहले इसमें डाल लिया है। बाद हम इसका कवर फिट करेंगे। ये कवर भी बड़े ख्याल से फिट करें, ये बड़े नाजुक बने होते हैं, बहुत ही बारीक ये सिल्वर के ढलाई की होती है उन्होंने, तो ये बड़ी एहतियात की ज़रूरत है इसको फिट करने की। दोस्तों इसके बाद ये इसका फ्रंट कवर लगाएं। उसके बाद इसको फिट करते हैं। उसके बाद दोस्तों ये इसकी रिवॉल्विंग गरारी है, जो इसको घूमने में मदद देती है। इसको ग्रीस वगैरह करें पहले साफ वगैरह करके। ये इसका एक्सल है, इसको डालें। उसके बाद दोस्तों ये इसका बैक कवर है,
ये इस सिकरी को आपने लाजमी लगाना, नहीं तो ये सिकरी अगर नहीं हुआ, जब आप इसको एक्सल को ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये एक्सल ऊपर की तरफ बैर की तरफ निकल आएगा। ये सिकरियों का मकसद है इसको रोकने के लिए, इसको टक्कर देने के लिए, ताकि ये हमारा जो एक्सल है ये मुकम्मल तौर पर बाहर ना निकले। ये आप अंदर देख रहे हैं कि ये इसके अंदर तक ये सिकरी आ गए। इसका मकसद लगाने का ये है कि ये एक तो ये कवर लग जाएगा, ये बेड से धूल मिट्टी से भी ये बचा रहेगा, ये इसकी गिरारी। और दूसरा ये है कि ये इसको बाहर नहीं निकलने देगा। इसका आपने खास ख्याल रखना है, ये सिकरी लाजमी लगाना है। ये दोस्तों उसके बाद हम इसको फिट करेंगे, मुकम्मल सफाई वगैरह इसको करके, ग्रीस वगैरह करके। ये नाप फिट करें सिक्योर लॉक लगा कर इसमें। ठीक है। ये दोस्तों सबसे आखिर में हम इसके पर फिट करेंगे। ये दोस्तों पर फिट करने के बाद उसको अच्छी तरह पेंचकस से टाइट कर दें। अच्छी तरह इनको टाइट करेंगे ताकि ये दोबारा खुल ना जाए। और सबसे आखिर में आप इसका ये फ्रंट कैमरा लगाएंगे। ये दोस्तों तो फिटिंग हमारी मुकम्मल हो चुकी है। तो अब सबसे आखिरी काम है इसको चेक करने का। ये इसको चेक करते हैं अब। ये फुल स्पीड है इसकी सबसे। ये उससे लो है और ये सबसे लो है सबसे। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।